मुझे देख भाई यूट्यूबर बनना। अच्छा जी। हाँ, और ऐसा बनना यानी नाजिम वसीम, तेरा नाजिम वसीम हुआ, इब्राहिम 420 हुआ, टीटला हुआ, इनकी सबकी रेड मारनी है। भैया इन्होंने पब्लिक को पागल बनाया, जो बने यूट्यूबर ये। हम भी बनावेंगे इस तरह ऐसे बनाएंगे, सब बना रहे। भैया पब्लिक हूँ ना ये पब्लिक हूँ यो भैया, फॉलो नहीं करती ना सब्सक्राइब करती। कैसी बात कर रहा है, करेंगे लाइक करेंगे ये भाई, ये बेचारे बहुत अच्छा आदमी। मैंने इंस्टाग्राम पे एक अकाउंट बनाया था, साले जुग जुग तू 150 फॉलोअर तू बस। अरे अब देखे तो यूट्यूब पे हम ये वाली वीडियो छोड़ रहे जो बना रहे भैया अब इस पे हमें 1 मिलियन सब्सक्राइब चाह रहे, 1 मिलियन लाइक चाह रही, सारी चीज 1 मिलियन चाह रही। लोगों की ज्यादा चाह रही भाई, जो गरी गरी लोग है ना उनकी ज्यादा चाह रही, लाइक भी करियो।